ये जो ट्रेन है ये 3 ज्योतिर्लिंग को ही नहीं जोड़ रही बल्कि 3 औद्योगिक क्षेत्रों को भी जोड़ रही है। इस ट्रेन में जो सुविधाएं हैं वो एक ओवरनाइट जर्नी की ट्रेन के हिसाब से बनाई गई हैं। इसमें 4 टाइम्स हमारा जो मील है वो सर्व होने वाला है। सीसीटीवी की सुविधा है, लगातार ऑनबोर्ड हाउसकीपिंग है और सिक्योरिटी सर्विसेज हैं। इसमें जो है काशी दर्शन, काशी प्रयाग दर्शन, काशी प्रयाग अयोध्या दर्शन, इस तरह से काशी और इंदौर महाकाल दर्शन, इसमें 8 पैकेजेस हैं। उसमें से कोई भी पैकेज जो है वो आप सिलेक्ट कर सकते हैं। उसमें इसके कंप्लीट हैं, 1 दिन का, 2 दिन का, डिफरेंट पैकेजेस हैं इसके अंदर।